हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू इस मैथन टाइम एंड डिस्टेंस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज चल रहा है। एसएससी सीपीओ एसआई 2005 में पूछे गए थे। ट्रेन टेक्स 18 सेकंड टू पास थ्रू ए प्लेटफॉर्म 162 मीटर लॉन्ग एंड 15 सेकंड्स टू पास थ्रू अनदर प्लेटफॉर्म 120 मीटर लॉन्ग। द लेंथ ऑफ द ट्रेन। सर लेंथ ऑफ द ट्रेन को अगर एल पकड़ लिया जाए तो सर क्या सिखाया अभी, एल प्लस 162 अपॉन एल प्लस 120 बराबर कितना हो जाएगा सर 18/15। ठीक है, क्यों होता है देखो सर, एक चीज़ हम समझाते हैं। ट्रेन एल लेंथ का ट्रेन 162 मीटर लॉन्ग प्लेटफॉर्म को क्रॉस करेगा, टोटल टाइम कितना लेगा सर अपॉन 18 करेंगे तो टोटल स्पीड आ जाएगा ट्रेन का स्पीड, तो ये बराबर हो जाएगा एल प्लस 120 अपॉन कितना 15। तो इसी को थोड़ा सा घुमा फिरा के लिखना पड़ता है। तो सर 3 × 18 3 × 5 = 15, तो गुना करता है 5L प्लस 16 5 कितना 5 दूना 10 कैरी फॉरवर्ड 1 6 5 30 से कम 16 5 80 और 10 कितना होता है सर 81 810 इक्वल्स टू 6L प्लस 12 × 72 720। तो यहाँ से L बराबर कितना आता है सर, ये 90 आ जाएगा। तो लेंथ ऑफ क्या दिया हुआ था, लेंथ ऑफ ट्रेन कितना आ जाएगा, ऑप्शन नंबर 3 शुड बी द करेक्ट आंसर। ओके सर, थैंक यू, बाय बाय, स्टे ट्यून्ड फॉर द नेक्स्ट क्लास।